दोस्तों ऐसा क्या हुआ कि हमारे फार्म पे पहले ही दिन मोर्टेलिटी हो गई थी 96। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा पोल्ट्री बिजनेस में डे 1। दोस्तों हमारे पहले दिन में मोर्टेलिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, वो हम आपको बताएंगे आगे कैसे हो गई थी। दोस्तों हमारा बच्चा अच्छा खासा खेल रहा है और हमने योग तोड़ने के लिए एनडीवी चलाई जो 1 ml पर लीटर के हिसाब से डाली जाती है। देखिए हमें बच्चों को हिलाना ज़रूरी है जिससे कि इसका खाना हज़म हो जाता है और इसका यग भी टूटने में बड़ी सहायता कर होती है। दोस्तों हमारे फार्म पे जो मोर्टेलिटी हुई 96 हुई क्योंकि हमारे फार्म में नेवला घुस चुका था।